बेटा जो दौड़ते टाइम नाक बंद हो जाती है सर, कब बन जाता है, उसके लिए क्या करें सर? बहुत अच्छा सवाल है जैन दोस्तों, बहुत अच्छा बच्चे ने सवाल पूछा है कि अगर रनिंग करते समय या वर्कआउट करते समय सर्दियों के मौसम में नाक में कब जम जाता है, बलगम जम जाता है, जिससे सांस बच्चे नहीं ले पाते हैं और गला भी सूखता है। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है, एक अचूक आपको एक नुस्खा बताता हूँ। कुछ सरसों का तेल लेना, 2-2 बूंद अपनी नाकों में आप वर्कआउट से पहले डाल लें और साथ में आधी चम्मच अगर सरसों का तेल आप पी लें, जिससे आपका गले में क्या हो, तेल लग जाएगा और जो बलगम होगा वो रुकेगा नहीं, आपको सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगी। बेटा आप करके देखो, आपको रनिंग में बहुत फायदा होगा, वर्कआउट करते समय बलगम नहीं जमेगा। जय हिंद दोस्तों।